ये है आसमान से आने वाली मौत जो हवा में उड़ती चिड़िया की गर्दन उड़ा देती है। दरअसल ये है पेरेग्रिन फाल्कन, दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला बर्ड जो शिकार करने के लिए स्टूप टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसमें पहले ये आसमान की ऊंचाइयों में जाता है और फिर वहाँ से शिकार की तरफ डाइव लगाता है और डाइविंग के दौरान इसकी स्पीड होती है 390 किलोमीटर पर आवर और इसी स्पीड से ये शिकार पर हमला करके उसे अपना लंच बना लेता है। और रॉकेट की तरह हमला करने की ये टेक्निक इतनी खतरनाक है कि आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि जब इसका हमला होता है तो शिकार को बस इतना पता चलता है कि उस पे हमला हो रहा है, लेकिन किस दिशा से ये कभी पता नहीं चल पाता।